क्या आप जानते हैं चाइना एक ऐसा देश है जहां पहाड़ों पर कई ऐसी सुरंगें देखने को मिल जाएगी जो आज भी लावारिस पड़ी है। और ये कोई छोटी मोटी सुरंगें नहीं बल्कि कई किलोमीटर लंबी सुरंगें हैं। तो आखिर इनका कोई इस्तेमाल क्यों नहीं करता? और तो और दुनिया में सबसे ज्यादा सुरंगें किस देश में है, चलिए जानते हैं। दोस्तों, आज के समय जापान को दुनिया का सबसे एडवांस देश माना जाता है, लेकिन सुरंग के मामले में ये देश भी दूसरे नंबर पर आता है, जहाँ 10,000 सुरंगें बनी हुई है। इस लिस्ट में सबसे पहले चाइना का नाम आता है। चाइना देश में 16,000 से भी ज्यादा जमीन के नीचे सुरंगें खोदी जा चुकी है। कई जगह पर ऐसी सुरंगें भी खोदी जाती है जो अधूरी रह जाती है, इसीलिए बाद में इनका कोई इस्तेमाल नहीं होता। इसके अलावा कई बार बारिश के मौसम में लैंडस्लाइड की वजह से सुरंग के आगे की सड़कें धंस जाती है, जिनको रिपेयर करने में करोड़ों का खर्च होने के कारण इनको ऐसे ही छोड़ दिया जाता है।